मैं ग्राम हो गया हम लोग जहाँ पे यहाँ पे पूजा जो कर रहे हैं ये हो गया आपका दुर्गा नगर पार्ट थ्री उदाहरव सर्कल से और ये जो पूजा है हम लोग करीबन यहाँ इस ग्राम में छः पाँच छः वर्ष से कर रहे हैं और ये हर साल करते रहते हैं तो ईमा पंथो भी हो गया जैसे कि हम लोग का मेथी कम्यूनिटी में ईमा मैने माँ जिस इस तरह से पूजा आता है जैसे कि हम लोग का लाइफ साइकिल जो होता है छोटे से लेकर मर, मरण तक जो हम लोग का लाइफ सर्कल उसके लिए हम लोग प्रार्थना करते हैं माँ को इसी वक्त हम लोग का जैसे दुर्गा पूजा होता है इसी वक्त हम लोग का भी ई माँ का उस रूप में हम लोग पूजा करते हैं कि सबका भला हो नेगेटिव जितना भी है वो सब ना रहे इसी तरह हम लोग हर हर साल इन माँ को हम लोग पूजा करते हैं इनका नाम हम लोग ई माँ पंथ भी करके पुकारते हैं वो वैसे ही है हम लोग का ये अच्छा एक चीज हमने देखा एक चीज़ हमने देखा कि डिजिटल का जमाना है चारों डी भी बज रहा है काफ़ी सारे प्रतिमाएँ में अलग अलग किस्म का मतलब कपड़ा जो है हाँ, उसका लिए काफ़ी दो एक जगह बवाल भी हुआ है नहीं। हाँ, नहीं। हाँ तो आप लोग का यहाँ आके मैंने देखा जो आने वाले जनरेशन को आ, मतलब ये सब चीज़ जानकारी देने के लिए ये मुद्दा तो थो थोड़ा हमको बताइए सही बात आप बताएँ जिस तरह से हिंदू धर्म में जिस तरह से अभी डिजिटाइजेशन का जिस तरह से मिस यूज़ भी हो रहा है कुछ जगह में मगर हमारे यहाँ क्या होता है कि हम लोग का नियम है जो माया भी बोलते हैं हम लोग के जो पूजा करते हैं ट्रेडिशनल वे में तो ये चीज़ को हम लोग बहुत स्ट्रिक्टली डिसिप्लिन करके बना कर रखा है ये इसमें ऐसा नहीं है कि आप और उस तरह जिस तरह से अभी कर रहे हैं जैसे यंग जनरेशन जिस तरह से जा रहे हैं उस तरह हम लोग यहाँ पर नहीं टोटली यहाँ पे उनके अंडर में ही हम लोग करते हैं तो ये ट्रेडिशन हम लोग का बहुत पहले से चल रहा है और चलता रहेगा हम हर साल करते रहते हैं इस तरह से और आशा करता हूँ कि हर धर्म का अपना अपना एक ट्रेडिशन एक जो नीति है उससे आप डिसिप्लिन को मैंटेन कीजिए तो भी ये सब बवाल भी नहीं रहेगा आने वाले दिनों में आने जो बच्चे लोग हाँ हाँ जी हाँ जी लोगों का भी एक मैसेज हाँ हाँ वही वही मैं धर्म, की धर्म के बाद जो ट्रेडिशनल है क्या वो चीज़ आपको छोड़ना ही नहीं है जिसका नियम है और बाकी उसके बाद में जो दो दूसरा चीज़ है वो तो अलग चीज़ है ही तो जिस तरह से हम लोग का नियम बनाया गया क्योंकि हर चीज़ हर फील्ड में जो है नियम होता है माने अगर वो नियम में प्रिंसिपल में अगर नहीं रहेंगे तो हर चीज़ बिखर जाता है तो मैं सबसे निवेदन है कि अपना अपना जो प्रिंसिपल है ये माँ के प्रति जैसे पूजा पाठ ये प्रति इसको आप नियम से प्रिंसिपल को बनाए रखिए मैं सबसे ये निवेदन करता हूँ उस तरीके से हम लोग मणिपुरी मिते समाज जो है इस तरह से हम लोग नियम मेंटेन करके करते हैं तो है। जदि नर्थईस्टर कथा बोली बैर लोकदेवर नर्थईस्टे आसते ही है कारण शांतर दी बड़ा कुत्यकाय तो एट अन्य दुर्गा पूजार धाच रेटा देखते हे বরাক উপত্যকার কাছাড় জেলার শিলচরে আসতেই হবে কারণ হচ্ছে বিভিন্ন সম্প্রদায়ের লোকেরা রয়েছেন এবং বিভিন্নভাবে দুর্গা এখানে পূজিত হচ্ছেন বর্তমানে আমি উপস্থিত আছি শিলচরের একটি মৈতেই প্যান্ডেলে যে মৈতেই প্যান্ডেলে দুর্গার একটা অন্য ধরনের রূপ আমরা দেখতে পাচ্ছি নামও অন্য ধরনের আমি দেখাবার চেষ্টা করব ভিডিও জার্নালিস্ট আপনাকে দেখাবে যে এইখানে আমরা যেটা দেখছি ইমা পান্থৈবি ইরাত থৌরাম অর্থাৎ দুর্গার আরেকটা নাম যে দুর্গা মা রয়েছেন দুর্গাভাবেই পূজিত হচ্ছেন কিন্তু কিছু কিছু জিনিস যেটা কখনো দেখা যায় না যে বিষয়টা হচ্ছে যেমন পাগড়ি আপনারা দেখছেন সিংহর উপরে কিন্তু একটা পাগড়ি রয়েছে মা দুর্গার উপরে মুটুক রয়েছে তো এই ধরনের নিজেদের ট্রেডিশনাল ড্রেস যেটা রয়েছে সেই ট্রেডিশনাল ড্রেসটাও কিন্তু মা দুর্গাকে পরানো হয়েছে পাশাপাশি পাবে মাইতেই সমাজে এই মা দুর্গা খুবই জাগ্রত এবং তার কারণে কিন্তু উনি প্রতি বছর পূজিত হন কিন্তু অন্যান্য পাণ্ডালে যেগুলো আপনারা দেখবেন যে অন্য ধরনের দুর্গ বা অন্য ধরনের পোশাক এইখানে কিন্তু একেবারে ব্যতিক্রম কারণ ওনারা উনাদের শিল্প সংস্কৃতি সব তুলে ধরেছেন এই দুর্গার প্রতিমার মাঝখানে একটা কথা না বললেই নয় এই প্যান্ডেলে যে আমরা দাঁড়িয়ে আছি এখানে সাত্বিকতা যদি দেখা যায় তাহলে কিন্তু পুরোপুরি সাত্ত্বিকতা দেখতে পাওয়া যাচ্ছে প্যান্ডেলে প্রবেশ করার আগে সুধন করে নেওয়া হয় পুরো শরীরে গঙ্গাজল ছিটিয়ে পাশাপাশিভাবে খালি পায়ে এখানে প্রবেশ করতে হবে এবং যারাই এখানে আসবেন ওনাদের শিল্প ওনাদের সংস্কৃতি ওনাদের কালচার কিন্তু তুলে ধরার জন্য আপনারা দেখছেন পুরো ট্র্যাডিশনাল ধুতি পাঞ্জাবি বা ওনাদের যেটা সংস্কৃতি রয়েছে সেই সংস্কৃতিগুলো ধরে রাখছেন কারণ বর্তমান ডিজিটাল যুগে যেভাবে নিজের শিল্প সংস্কৃতি হারিয়ে যাচ্ছে ঠিক সেই বিষয়টা মাথায় রেখে আগামী প্রজন্মকে একদিকে যেমন ধর্মের কথা অন্যদিকে রামায়ণ মহাভারতের কথা নিজের শিল্প সংস্কৃতির কথা তুলে ধরতে এবং আগামী প্রজন্মকে এইভাবে নিজের একটা সুস্থ সংস্কৃতি দেওয়ার একটা অভিনব চেষ্টা করছেন